ખાતે આવેલી વિવેકાનંદ વિદ્યા મંદિર સરકારી શાળામાં ટોયલેટ પાણી લાઇટ પંખાની સુવિધાઓ ઉપલબ્ધ ના હોવાના કારણે વિદ્યાર્થીઓ કલેક્ટર કચેરી પહોંચી મામલેદાર તથા શિક્ષણ અધિકારી બીવી સમસ્યાઓ અંગે રજૂઆત કરવામાં આવી હતી વિદ્યાર્થીઓની રજૂઆત જેવી સમસ્યાની રજૂઆત કરવામાં આવી હતી સંઘ પ્રદેશ દાદરા નગર હવેલીમાં હવે એવો કિસ્સો બન્યો છે કે હવે શાળાના વિદ્યાર્થીઓ પણ રોડ પર ઉતરી સરકારને સરકારી શાળામાં પાણી લાઈટ ટોયલેટમાં પાણીની સમસ્યા જેવી સુવિધાઓ માટે અધિકારીઓને રજવાત કરવા પડી રહી છે હાલ વિદ્યાર્થીઓ તંત્ર દ્વારા યોગ્ય પગલા લેશેની આશા વ્યક્ત કરી છે छाबी छुपा देते तो हम कहाँ पे जाए अपने आए दे दिन दे? जो इतने बड़े बड़े अधिकारी आते हैं ढोल पीटे जाते गाजे बाजे से कहा जाता है इतना अच्छा व्यवस्था अंदर में पंखा का क्या व्यवस्था से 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 अच्छा, नॉशरूम सब कुछ खराब है समस्या क्या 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 बहुत महीना हो गया स्कूल चालू होते हुए पानी अभी तक नहीं आ रहा है वॉशरूम भी नहीं खोला रहता कुछ भी नहीं कर जाएंगे तो जाएंगे कहाँ पर बॉयज लोग तो चलो कहीं पर भी चले जाएंगे हम गर्ल्स कहाँ जाएंगे मतलब बारिश भी है ऊपर से घर से आओ नौ से चार बजे तक कैसे कंट्रोल करके कोई बैठेगा अगर कुछ भी हो तो कहाँ जाएगा तो उसमें भी प्रॉब्लम है की तुम लोग का प्राइवेट फॉर्म का दिया जाएगा हम लोग जाए तो जाएगा इसी के कारण वजह से आज कर दो, दो महीना तो हो ही गया एजुकेशन डिपार्टमेंट वाले भी कुछ नहीं कर रहे हैं जो ग्वेंटा से आते हैं वो बेचारे आठ बजे घर पे जाते हैं उनके पेरेंट्स प्रॉब्लम में रहते की हमारे बच्चे कैसे है कहाँ पे तो उनको भी बहुत प्रॉब्लम होता है वो स्कूल नहीं आते उनका पढ़ाई आपका शुभ नाम मेरा नाम विद्यासुधा है कौन से स्टैंडर्ड में पढ़ती हैं हां आई बहुत-बहुत धन्यवाद हमारी सत्यनो मार्क न्यूज़ चैनल ने लाइक सब्सक्राइब शेयर करो जेती आवणारी नोटिफिकेशन आपना मोबाइल पर सौथी पहला पहुंचे